नमस्ते। आज हम बात करेंगे रेस वॉश सिरप का उपयोग कब करना चाहिए। तो रेस वॉश सिरप का उपयोग हमेशा सूखी खांसी आने पर किया जाता है। सूखी खांसी के उपचार में किया जाता है। इसके साथ ही आपको एलर्जी से जुड़ी किसी भी प्रकार की बार बार खांसी आ रही है तो भी आप रेस वॉश सिरप का प्रयोग कर सकते हैं। और यदि आपको नाक में बार बार पानी पड़ रहा है, दिन भर छींकें आ रही हैं, आंखों में भी पानी पड़ रहा है, तो भी आप रेस वॉश सिरप का उपयोग कर सकते हैं। ये आपको मौसमी एलर्जी से भी रेस वॉश सिरप आपको काफ़ी हेल्प करती हैं। अब बात करते हैं रेस वॉश सिरप की सामान्य खुराक के बारे में। तो 12 वर्ष से अधिक किसी भी महिला व पुरुष हो 5 ml से 10 ml तक ले सकते हैं। और 6 वर्ष से 12 वर्ष तक के बच्चों को 2.5 ml से 5 ml तक दी जाती है। और 6 वर्ष से छोटे बच्चों को ये रेस वॉश सिरप का प्रयोग नहीं करने की डॉक्टर सलाह देते हैं। अब बात करते हैं रेस वॉश सिरप को लेने का सही समय। तो हमेशा भोजन के बाद या पहले ले सकते हैं। सबसे बेहतर रहेगा कि भोजन करने के बाद ही रेस वॉश सिरप का प्रयोग